दोस्तों, हमारे चैनल मेडिसिन डिटेल्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे सिनारियस टैबलेट के बारे में। लेकिन दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल आइकन है उस पर प्लीज क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सिनारियस टैबलेट का इस्तेमाल मुख्य रूप से बुखार, सिरदर्द, सर्दी, जुकाम, नाकबंद से आराम पाने के लिए किया जाता है। सिनारिस टैबलेट में मुख्य रूप से क्लोरोफेनिरामाइन, पैरासीटामोल और फेनिलेपिरिन होता है। आइए सिनारियस टैबलेट के फायदे और साइड इफेक्ट के बारे में विस्तार से जानते हैं। सिनारियस टैबलेट का उपयोग सिनारियस टैबलेट का इस्तेमाल वैसे तो पेन किलर के रूप में किया जाता है, लेकिन कई अन्य समस्याओं में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। आइए जानते हैं कि किन बीमारियों में इसका इस्तेमाल करना सुरक्षित है। बुखार, सिर दर्द, जोड़ों का दर्द, ऑपरेशन के होने वाला दर्द, पीरियड के दौरान होने वाले दर्द, दांत का दर्द, कान का दर्द, सर्दी, जुकाम, त्वचा में खुजली, गले में खुजली है फीवर। साइड इफेक्ट ऑफ सिनारियस टैबलेट। कुछ मामलों में सिनारियस टैबलेट का सेवन करने से मरीज को साइड इफेक्ट हो सकते हैं, हालांकि ऐसा बहुत ही कम मामलों में होता है। आपको आगे बताए हुए कोई भी लक्षण नजर आए तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। सिनारिस टैबलेट का जरूरत से ज्यादा सेवन करने से ये दुष्प्रभाव हो सकते हैं: सिर दर्द, एलर्जी की समस्या, सुस्ती महसूस होना, लिवर खराब होना, नजर में धुंधलापन, मिचली और उल्टी, एसिडिटी की समस्या। इंग्रेडिएंट्स ऑफ सिनारिस टैबलेट: कैफीन, क्लोरोफेनिरामाइन, पैरासीटामोल, फेनिलेपिरिन। सिनारियस टैबलेट कैसे काम करता है? माइग्रेन में होने वाला सिर दर्द मस्तिष्क में मौजूद रक्तवाहिकाओं में फैलाव के कारण होता है। सिनारिस टैबलेट खून की इन नलियों को संकुचित करता है, जिससे खून का प्रवाह धीमा होता है और इसकी वजह से सिर दर्द कम होता है और नाक बंद की समस्या से भी राहत मिलती है। सिनारिस टैबलेट की पारस्परिक क्रिया: अगर आप सिनारियस टैबलेट के साथ कोई अन्य दवा ले रहे हैं तो इसके प्रभाव में कमी आ सकती है। इस वजह से इसके साइड इफेक्ट बढ़ सकते हैं। इसलिए आप सिनारियस टैबलेट के साथ कोई अन्य दूसरी दवा लेना चाहते हैं तो उससे पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो लाते रहें।